إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. صدر اجلاس اسٹیج پر موجود علماء کرام سامعین عزام، جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ یہ دستر بندی کا پروگرام ہے، کئی حفاظ کرام ہیں جن کے سروں کے اوپر تاج ڈالنا ہے، پگڑی باندھنی ہے. اسی مناسبت سے اس سے پہلے جو تقریر پیش کر رہے تھے عظمت قرآن کے اوپر، ہم بھی انشاءاللہ عظمت قرآن کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کریں گے. اس کے بعد ہم بیان کرنے کی کوشش کریں گے کہ حفاظ اکرام کا مقام اور مرتبہ کیا ہے، انشاءاللہ سمجھنے کی کوشش کریں گے تو پھر بڑا فائدہ ہوگا انشاءاللہ. سب سے پہلی بات ہم اور آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ قرآن اللہ رب العالمین کا کلام ہے. قرآن کس کا کلام ہے؟ بولو ذرا، کس کا کلام ہے؟ اللہ رب العالمین کا کلام ہے. ہم دلیل دیکھیں گے قرآن حکیم سے. سب سے پہلی آیت سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185، اور مجھ سے پہلے جو صاحب تقریر کر رہے تھے یہی آیت پڑھے تھے، میں بھی پڑھ رہا ہوں. دیکھیے ذرا اس آیت کے اوپر غور کیجیے، اللہ رب العالمین نے کیا بیان فرمایا. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. رمضان کا وہ برکت مہینہ ہے، رمضان کا وہ مقدس مہینہ ہے جس کے اندر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو نازل کیا. رمضان کے مہینے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو اتارا. اللہ رب العالمین نے قرآن کو نازل کیا کس مہینے میں؟ نازل کیا رمضان کے مہینے میں. اب ہم دیکھیں کہ اللہ رب العالمین نے جو قرآن کو نازل کیا مقصد کیا ہے، سمجھ میں آ رہی ہے؟ اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کو نازل کیا، کب نازل کیا؟ رمضان کے مہینے میں. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ مقصد کیا ہے. آگے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا، ہدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. اس کتاب کے اندر ہدایت کی باتیں ہیں. اگر کسی شخص کو ہدایت چاہیے، اگر کوئی شخص یہاں پر ایک آیت اور پیش کرتے ہیں، اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے، بہت ہی اختصار کے ساتھ بیان کریں گے. اب سورۃ البقرہ آپ کھولیے،
पढ़ते हैं, उसके बाद तर्जमा करेंगे, फिर हम गौर करेंगे और देखेंगे और समझाने की कोशिश करेंगे कि इस आयत का क्या मतलब है और ये जो सूरह बकरा की आयत नंबर 185 है इस आयत का क्या मतलब है। आइए आयत देखते हैं। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया लोगों कुरान करीम वो किताब है जिसके अंदर शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं है। हुदल लिल मुत्तकीन ये कुरान मुत्तकियों के लिए हिदायत है। इससे पहले मैंने जो आयत पेश की बताया उस आयत करीमा के अंदर कहा गया कि सब तमाम लोगों के लिए हिदायत है और इस आयत करीमा के अंदर क्या कहा गया सिर्फ मुत्तकियों के लिए हिदायत है। क्या मतलब कुरान हकीम के अंदर सबके लिए हिदायत है लेकिन सही मानों में जो लोग फायदा उठाते हैं इस कुरान हकीम से वो मुत्तकी लोग हैं, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरने वाले लोग हैं। मैं हमेशा एक मिसाल देकर समझाता हूँ कि आपके पास गोली है, दवाई है, अब एक शख्स जानता है इसको कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, रात में लेना चाहिए, दोपहर में लेना चाहिए या शाम को लेना चाहिए, एक एक गोली करके लेना चाहिए, दो दो करके लेना चाहिए, खाने से पहले लेना चाहिए, खाने के बाद लेना चाहिए। अगर उसे मालूम होगा अब अगर वो दवाई का इस्तेमाल करेगा तो उसे फायदा हो सकता है। अब अगर किसी शख्स को ना मालूम हो, उसे पता नहीं है कि कैसे लेना चाहिए, एक एक गोली या दो दो गोली दोपहर को या शाम को या रात में खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद, अब अगर वो सिर्फ गोली लेगा, दवाई लेगा तो रिएक्शन होने का खर्चा है, रिएक्शन हो सकता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि हुदल लिन्नास, ये कुरान हकीम हिदायत की किताब है, इसके अंदर सारे लोग इस किताब से हिदायत पा सकते हैं, हिदायत मिल सकती है सबको लेकिन सही मानों में जो लोग फायदा उठाते हैं और हिदायत हासिल करते हैं कुरान हकीम से वो मुत्तकी हजरात से। कुरान हकीम की असमत हम बयान कर रहे हैं एक दूसरे तरीके से। अब देखो जैसे कोई भी इंसान किताब लिखता है ना, बहुत सारे लोग हैं जो किताबें लिखकर चले गए, हिंदी की किताब हो, उर्दू की किताब हो, इंग्लिश की किताब हो, वो लिखते हैं उसके बाद शुरू में क्या लिखते हैं मालूम है मुकदमे में कि देखो मैं इंसान हूँ, मैंने ये किताब लिखने की कोशिश की है, मैं बशर हूँ, बशर होने का कि गलती कर सकता हूं, गलती हो सकती है इस किताब के अंदर, इस तरीके से मुकदमा लिखता है, इस तरीके से मुकदमा लिखता है, मैं इंसान हूं, मैं बशर हूं, गलती कर सकता हूं। अल्लाह समद कुर्बान जाइए कुरान हकीम के ऊपर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान की शुरुआत की इस तरीके से, इंसान किताब लिखता है तो फिर पहले ही लिख देता है कि मैं इंसान हूं, गलती कर सकता हूं, अगर गलती हो जाए इस्लाम फरमा दीजिए, अल्लाह के वास्ते माफ कर दीजिए। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान शुरू कर रहा है किस तरीके से, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन। कुरान हकीम वो किताब है जिसके अंदर शक व शुबा की कोई गुंजाइश नहीं है। अल्लाह सुन, देखा आपने क्यों गुंजाइश नहीं है, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है। अगर किसी इंसान का कलाम होता तो गलती हो सकती थी, मैं तकरीर कर रहा हूं, हो सकता है कि बहुत सारी बातें मेरी जुबान से गलत निकल जाए, मैं किताब लिखूं या कोई आलिम साहब किताब लिखते हैं, हो सकता है कि दो चार जुमले ऐसा लिख दें जो गलत हो, जो उसूल के खिलाफ हो, जो तरतीब के खिलाफ हो, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान हकीम को नाजिल किया, कोई ऐलान कर दिया, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन। सूरह बकरा आप पढ़िए तो शुरू में एक आयत है अलिफ लाम मीम, इसका तर्जमा मालूम है आप लोगों को नहीं, आप लोग तो तर्जमा पढ़ते ही नहीं है, जो लोग पढ़ते हैं उसे पता होगा कि अलिफ लाम मीम का तर्जमा सारे मुफस्सिरीन इकराम सारे लोग यही करते हैं, अल्लाहु आलम बिल मुरादी, इसका माना, इसका मफहूम, इसका मतलब अल्लाह रब्बुल आलमीन ही बेहतर जानता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया, लेकिन कुछ अहले इल्म क्या किए, उलमा इकराम क्या किए, लोगों को समझाने के लिए, लोगों को समझाने के लिए माना बताए, भाई ये नहीं कह रहा हूं कि यही सही है, बिल्कुल यही माना याद रखिए, लेकिन लोगों को समझाने के लिए कुछ मुफस्सिरीन इकराम माना भी बताते हैं। जैसे वो कहते हैं अलिफ से मुराद
लाम से मुराद जिब्रील अमीन, मीम से मुराद मोहम्मद, उसके बाद फिर वो समझाते क्या समझाते वो देखिए। अलिफ से मुराद अल्लाह, लाम से मुराद जिब्रील, मीम से मुराद मोहम्मद। लोगों से बताओ अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात के बारे में क्या कोई शक और शुबा है? नहीं, कोई शक नहीं है। जिब्रील अमीन की जात के बारे में क्या कोई शक और शुबा है? नहीं, बिल्कुल शक और शुबा नहीं है। मोहम्मद किताब लिखने वाला कौन है? मुसन्निफ का नाम मिलेगा। आप तो कुरान पढ़ते हैं ना, कुरान उठाइए, कभी कुरान खोलिए, देखिए तो किसका नाम आता है? किसी का नाम आएगा? नहीं, किसी का भी नाम नहीं आएगा। क्यों? इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है, किसी इंसान का कलाम नहीं है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल किया तो फिर हिफाजत की गारंटी भी ले ली। सूरह हिजरा आप पढ़िए, सूरह नंबर 15 की आयत नंबर 9 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। अल्लाह ने कहा कि हम ही ने इस कुरान को नाजिल किया, हम ही ने इस कुरान का अवतरित किया है, और हम ही इसकी रक्षा करेंगे, हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। बहुत सारे नबियों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भेजा, बेशुमार किताबें भी दी, सबके ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ ना कुछ किताब या सहीफा नाजिल किया। जैसे हजरत मूसा अलैहि सलातो वसलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौरात दिया, हजरत ईसा अलैहि सलातो वसलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंजील दिया, हजरत दाऊद अलैहि सलातो वसलाम को ज़बूर दिया। इसी तरीके से जितने अंबिया इकराम आए, कुछ ना कुछ सहीफा या कुछ ना कुछ किताब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दी, लेकिन किसी किताब की किसी सहीफे की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नहीं ली। लेकिन जब कुरान को नाजिल करना हुआ, कुरान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल किया, तो वह हिफाजत की गारंटी ले ली और कहा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। इस कुरान को जमा किसने करवाया मालूम है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमा करवाया। अब सूरतुल क़यामा की आयत आप सामने रखिए तो फिर बात और खुलकर सामने आ जाएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, ला तुहर्रिक बिहि लिसानक लितजअला बिहि इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआना फ़इज़ा क़ara'नाहु फ़त्तबि' क़ुरआना थुम्मा इन्ना अलैना बयाना। कुरान करीम को अल्लाह रब्बुल आलमीन नाज़िल कर रहा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जल्दी जल्दी याद करने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी ज़बान को बहुत ही तेजी के साथ जल्दी जल्दी हरकत दे रहे थे ताकि कुरान करीम को हिफ्ज़ कर ले, कुरान करीम को महफूज कर ले, कुरान करीम को याद कर ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नाज़िल की, ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितजअला बिही। अल्लाह के नबी, आपको अपनी ज़बान को जल्दी जल्दी हरकत देने की जरूरत नहीं, आपको जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआना, बेशक हमारी जिम्मेदारी है। इसने कहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआना, बेशक हमारी जिम्मेदारी है इस कुरान को जमा करवाना और इस कुरान को पढ़वाना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमा किया कि नहीं किया? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमा किया। मेरे भाई, मैं समझाता हूँ इख्तिसार के साथ, मुझे 30 मिनट आपके सामने गुफ्तगू करनी है, 15 मिनट हो गया। कुरान हकीम दो तरीके से जमा है, दो तरह से जमा है। एक को बोलते हैं जमा बिस्सद्र और एक को बोलते हैं जमा बिल्किरदास, सफीनों में किताबी शक्ल में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमा किया। जैसे कुरान करीम की कोई आयत नाजिल होती, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिबीन वही में से किसी कातिब को, किसी शख्स को बुलाते थे और उस आयत को लिखवा देते थे और सीने में भी महफूज है। आज हम लोग देखेंगे इश्तिहार के अंदर के हम लोगों ने देखा कि 11 बच्चे हाफिज बन रहे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जरा पढ़ो बेटा, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, 11 बच्चे। और हम लोगों ने, हम लोग देखते हैं, हम लोग पढ़ाते हैं, जिस बच्चे को, छोटा सा बच्चा है, 10 साल का बच्चा,
के अंदर सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कौन सी है? क्या जवाब रहेगा हमारा? क्या जवाब रहेगा? कुरान हकीम में आप कहीं भी चले जाइए, किसी भी मुल्क में आप चले जाइए, किसी भी इलाके में आप चले जाइए, अगर वो मुसलमान है, कलमा पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह, तो वो कुरान पढ़ता है, कुरान पढ़ना जानता है। अब गौर कीजिए, कोई भी ऐसा टाइम नहीं है कि कहीं ना कहीं नमाज ना होती हो। नमाज पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, फिर क्या तिलावत कर रहे हैं? कुरान हकीम की तिलावत कर रहे हैं। ये अजमत कुरान नहीं तो और क्या है? कुरान हकीम अपने बारे में सारे सवालों के जवाब देता है। आप इंजील से पूछिए, इंजील तू कब नाजिल हुई? इंजील खामोश नहीं बता सकती है। आप तौरात से पूछिए कि तौरात तू कब नाजिल हुई, वो नहीं बता सकती है। अब ज़बूर से पूछिए कि ज़बूर तू बता कि तू कब नाजिल हुई, वो नहीं बता सकती है, खामोश। आप कुरान हकीम से पूछिए, कुरान हकीम तू बता तो किस महीने में नाजिल हुआ? रमजान के महीने में नाजिल किया गया। अच्छा, एक मतलब और बताता हूँ, रमजान के महीने में नाजिल हुआ कुरान हकीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल किया, इसका क्या मतलब है? क्या मतलब है इसका? ये उलमा इकराम बैठे हुए हैं मेरे बाद गालिबन हजरत शेख अब्दुल्ला अल काफी अल मदनी साहब आएंगे, तफसील के साथ बताएंगे। अहले इल्म दो मतलब बयान करते हैं, दो मतलब लिखते हैं। रमजान के महीने में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान को नाजिल किया, दो मतलब है। पहला मतलब ये है कि कुरान उतरना शुरू हुआ रमजान के महीने में, ये पहला मतलब है, याद रहेगा। कुरान उतरना, कुरान नाजिल होना शुरू हुआ रमजान के महीने में। दूसरा मतलब, रमजान के महीने में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लौहे महफूज से पूरा कुरान एक साथ आसमान दुनिया पर बैतुल इज्जा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रख दिया, और वहां पर फिर वहां से वक्तन फवक्तन हालात के मुताबिक जवाब देगा कि रमजान मुबारक के महीने में उतारा गया है। आप कुरान से पूछिए कि कुरान तू बता तू किसकी जानिब से है? कुरान चीख चीख कर जवाब देता है, वइन्नहु लतंजीलु रब्बिल आलमीन, बेशक मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल किया गया हूं। आप कुरान हकीम से पूछिए कि कुरान तू बता तू किसकी जानिब से, तू किसके जरिए से नाजिल किया गया है, किसके जरिए से नाजिल किया गया है? अगर आप ये सवाल कुरान हकीम से करेंगे, कुरान हकीम जवाब देता है, चीख चीख कर ऐलान करता है, नज़ल बिहि रूहुल अमीन, मुझे लाने वाले जिब्रील अमीन है। अब कुरान हकीम से पूछो, ऐ कुरान तो बता तो किसके ऊपर नाजिल हुआ? कुरान हकीम जवाब देगा, ला अल्बिका लितकून मिनल मुनज़िरीन, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जवाब देगा, बेलिसान अरबी मुबीन, मुझे फसीह अरबी जुबान में नाजिल किया गया। अब देख रहे हैं, कुरान हकीम अपने बारे में अपने ताल्लुक से सारे तफसीलात बताते हैं। अच्छा, मैं आखिर में 10 मिनट हुफ्फाज इकराम की फजीलत के बारे में बताता हूँ। पता तो चल गया कि कुरान हकीम सबसे अजीम किताब है, सबसे अफजल किताब है। अब जिस शख्स का कनेक्शन, जिस शख्स का ताल्लुक इस कुरान से जुड़ जाता है, याद रखिए दुनिया के अंदर वो शख्स भी सबसे ज्यादा अफजल हो जाता है, सबसे ज्यादा अजीम हो जाता है। नहीं पढ़ेंगे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह पढ़िए। ये हुफ्फाज इकराम बैठे हुए अल्लाह समद कुरान करीम को अपने सीनों में महफूज किया, कुरान हकीम को याद कर लिया, कुरान हकीम के ताल्लुक से हमने सुना, सबसे अफजल किताब है, सबसे अजीम किताब है। अब देखिए कुरान हकीम जिस महीने में नाजिल हुआ उस महीने का नाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लिया। साल में कितने महीने होते हैं? साल में कितने महीने होते हैं जी? साल में कितने महीने होते हैं? 12 महीने होते हैं। लेकिन कुरान हकीम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी महीने का नाम नहीं लिया सिवाय एक महीने का, रमजान का महीना। सवाल ये पैदा होता है कि रमजान ही का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाम क्यों लिया? इसलिए कि कुरान अल्लाह
रमजान की अहमियत को, रमजान की फजीलतों को समझने के लिए सिर्फ यही बात काफी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान को नाज़िल करना चाहा तो रमजान के महीने में नाज़िल किया। समझ में आ रही है बात? और जिस रात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाज़िल किया, अल्लाहु समद, अभी वक्त नहीं है कि मैं तफसील से सूरह कदर आपके सामने रखता बयान करता। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, ये लैलतुल कद्र यानी जिस रात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान हकीम को नाज़िल किया वो रात 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है। 1000 महीनों की इबादत के बराबर नहीं कहा, बेहतर कहा। मैं बता ये रहा था कि ये इतना अजीम कलाम, अब जिस शख्स का कनेक्शन इस कुरान के साथ हो जाए वो सबसे अजीम हो जाता है हमारी नजर में, शरीयत की नजर में, अल्लाह उसके रसूल की नजर में, कुरान और हदीस की नजर में ये सबसे अच्छे लोग हैं, ये सबसे अफजल लोग हैं। दुनिया वाले तस्लीम करें या ना करें, इन हुफ्फाज इकराम को दुनिया वाले भिखारी समझे, इनकी तहकीर करे, इनकी तस्लीम करे, इनको हकीर निगाहों से देखे, लेकिन इन हुफ्फाज इकराम को याद रखना चाहिए अल्लाह रब्बुल आलमीन की नजर में इनका बड़ा मकाम है मेरे भाई, बड़ा मकाम है। सिर्फ यही हदीस बयान कर देना काफी है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी के अंदर यह हदीस मौजूद है, इस हदीस के रावी हजरत उस्मान बिन अफ्फान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। प्यारे नबी फरमाते हैं खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरान वअल्लमा। जैसे मालूम है आप लोगों को, सारे बच्चों को मालूम है, आप लोगों को भी मालूम होगा, प्यारे नबी ने कहा तुम में सबसे अच्छा, तुम में सबसे अफजल, तुम में सबसे बेहतर आदमी वो है जो कुरान को पढ़ता है और दूसरों को पढ़ाता है, जो कुरान खुद सीखता है और दूसरों को सिखाता है। देखा आपने, शरीयत की नजर में ये हुफ्फाज इकराम सबसे बेहतर है। आगे जो हदीस है सही बुखारी के अंदर, उसके अंदर प्यारे नबी ने कहा इन्ना अफ़ज़लकुम, तुम में सबसे बेहतर वो है जो कुरान सीखता है और दूसरों को सिखाता है। अल्लाह वस्समत, मेरे भाई सबसे बढ़िया था, इन उलमाए इकराम की कदर करे, इन हुफ्फाज इकराम की कदर करे, इन हुफ्फाज इकराम की नाकदरी ना करे। मुझे पता है कि आज मदरसे मदरसे में जो बच्चे पढ़ते हैं उनका मजाक उड़ाया जाता है, मदारिस में जो पढ़ाने वाले असातिज़ा इकराम में उस्ताद है उनका भी मजाक उड़ाया जाता है। मुझे माफ कीजिएगा, बहुत सारे लोग भिखारी समझते हैं, आप कुछ भी समझिए, लेकिन कुरान और हदीस के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया कि इनका बड़ा मकाम है, बड़ा मर्तबा है, आप कुछ भी समझे। मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा, जहां जहां तक मेरी आवाज जाती है इन हुफ्फाज इकराम की कदर करें, अगर आवाम इन हुफ्फाज इकराम की कदर ना करे तो फिर याद रखिए ये इतना अजीम कलाम जो इन लोगों ने, इन बच्चों ने याद किया, अपने सीनों में महफूज किया, अगर आप इनकी कदर करेंगे, इनकी अहमियत को जानेंगे, इनको इज्जत देंगे तो फिर ये बच्चे कुरान हकीम को महफूज रख सकते हैं। अगर आप इनकी नाकदरी करेंगे, अगर आप इनकी इज्जत नहीं करेंगे, इनके मकाम मर्तबा को नहीं समझेंगे तो फिर ये कुरान भूल जाएंगे, याद नहीं रख सकते हैं, फिर ये लाइन चेंज कर देंगे और दुश्मनों की जो प्लानिंग है, जो मंसूबा है वो कामयाब हो जाएंगे। मेरे भाई जहां जहां तक मेरी आवाज जाती है मैं अपनी बात खत्म कर दूंगा, मैं गुजारिश करूंगा इन बच्चों का साथ दीजिए, इनके इनका ताउन कीजिए, इन बगाती का ताउन कीजिए, मदारिस का भरपूर ताउन कीजिए, ताकि
चाहेंगे, उदारा करेंगे तो इतना अजर सवाब आपको मिलेगा। नहीं है मेरे भाई, कुरान कुरान हकीम के बारे में है, कुरान हकीम के बारे में है। यदि कोई शख्स अगर सिर्फ इतना पढ़ता, कितना पढ़ता है, अलिफ लाम मीम, कितना टाइम लगेगा, हो गया पढ़ना मेरा अलिफ लाम मीम, उसे कितना अजर सवाब मिलेगा, कितनी नेकियां मिलेंगी जी, बोलिए कितनी, 20 कैसे हो गया बाबू, 20 कैसे हो गया, 30 अलिफ लाम मीम अगर कोई पढ़ता है तो फिर 20 नेकियां। अल्लाह समझ, अभी वक्त नहीं है, नहीं तो एक और बात है मैं बताता। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मर्तबा हजरत नाफे बिन अब्दुल हारिस को मक्के का गवर्नर बनाया था, मक्के का गवर्नर। उसके बाद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु एक जगह का नाम है अस्फान, अस्फान गए हजरत नाफे उनसे मिलने के लिए गए, उनसे मिलने के लिए गए हजरत उमर रजी, समझ में आ रही है आप लोगों को, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने नाफे से सवाल किया, यार मैंने तो तुझे मक्के का गवर्नर बनाया था, वहां की जिम्मेदारी सौंपी थी, वहां की बागडोर तुम्हारे हाथ में दिया था, मन मस्जिद का जिम्मेदार है, मदरसे का जिम्मेदार है, अगर वो एक दिन के लिए, दो दिन के लिए कहीं चला जाए तो किसी को नायब बना कर जाना चाहिए ना, किसी को नायब बना कर जाना चाहिए, मैं जा रहा हूँ दो दिन के लिए, तुम मेरी जगह संभालो, मेरा काम संभालो, इमाम संभालो, तुम्हें जुमा पढ़ाना है, नमाज पढ़ानी है। अरे उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सवाल किया नाफे से, नाफे ने जवाब दिया, मौला मिन मवालिना, हमारे गुलामों में से एक गुलाम है, किसको सौंपी है जिम्मेदारी, एक गुलाम को। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बहुत ज्यादा गुस्से वाले थे, बहुत ज्यादा जलाली थे, गुस्से में आ गए, कहा कि फस्तखलफता अलैहिम मौलन, तूने एक गुलाम को जिम्मेदार बना दिया, एक गुलाम को गवर्नर बना दिया, एक गुलाम को अमीर बना कर आए हो, मुसल्ले पे खड़ा रख के आए हो, मक्के की जिम्मेदारी सौंप कर आए हो, गुस्से में आ गए, उसके बाद हजरत नाफे जवाब देते, अल्लाह मुस्तफा वो जवाब जरा सुनिए, और इन मुल्ताज़ इकराम का क्या मकाम है, क्या मर्तबा है, अल्लाह मुस्तफा सुनिए जरा, हजरत नाफे जवाब देते, अमीर मोमिनीन पहले सुन तो लीजिए कि वो हमारा गुलाम इब्न अफजा कैसा गुलाम है, कहा इन्नहु कारिउन बिकिताबिल्लाह, वो अल्लाह की किताब कुरान को पढ़ने वाला है, वो कुरान का हाफिज है, वो कुरान का कारी है, जुमला सुना दीजिए कि हमने कुरान को छोड़ दिया इसलिए आज हमारे हाल है, किसी ने सच्ची बात कही है, वो मुअज्जज थे जमाने में मुसलमान होकर और हम ख्वाब दिए तारीख कुरान का। मेरे भाई हम कुरान पढ़ेंगे तो दुनिया के अंदर भी फायदा, मरने के बाद कब्र के अंदर भी फायदा, इख्तिसार के साथ बात बता रहा हूँ, कब्र में कितने सवाल होना है, कितने सवाल जी, तीन सवाल होना है ना, हम और आप कब्र लेके जाएंगे, दफन कर देंगे, उनके नकीर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से फरिश्ते आएंगे, सवाल करेंगे, पहला सवाल मन रखूंगा तुम्हारा रब कौन है, हमने क्या कहा अल्लाह के बारे में, दुनियादारी के बारे में सारे
اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں رب العالمین